बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आज की मेरी वीडियो उन लोगों के लिए जिन्होंने मुझसे इनबॉक्स में ही पूछा कि उनको आधी रात को खांसी हो जाती है और जब वो सुबह उठते हैं तो उनको ज़ुकाम होता है, उनकी नाक बंद होती है। तो उन्हें क्या करना है कि भुना हुआ गंदम का आटा लेना है 3 चुटकी, और 3 चुटकी ही उनको लेनी है सौंफ। सौंफ फ्रेश ले लें, यहाँ पर पंसार से मिल जाती है, वो भी ले सकते हैं आप। 3 चुटकी सौंफ, 3 चुटकी भुना हुआ गंदम का आटा और आधी खजूर लेनी है, उसको चॉप कर लेना है। इसके साथ उन्होंने जो है वो बापची लेनी है 3 चुटकी, लेकिन बापची इस तरह भीगी हुई ना हो, जो खुली पंसार से ड्राई मिलती है वो ले लें। और उन 2 कप पानी में इसको पकाएं। जब 1 कप पानी रह जाए तो शहद डालकर या फिर चीनी डालकर इस कावे को सुबह निहार मुँह पी लें। 1 हफ्ते ऐसा करें, मसला सॉल्व हो जाएगा। वीडियो पसंद आई तो टिकटॉक पर फॉलो कर लीजिएगा, यूट्यूब पर सब्सक्राइब, वीडियो शेयर कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।